अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वसीम स्पीक्स। नाज़रीन कराम देखें, खूबसूरत मंज़र है। बारिश शुरू हो चुकी है हमारे इलाके में। आप देख सकते हैं कि जल थल एक हो गया है। यहाँ पर शदीद बारिश है हमारे इलाके में। मैं इस वक्त अपनी शॉप पर बैठा हूँ, अपने दुकान पर बैठा हूँ और आपको बाहर के मनाज़र दिखा रहा हूँ। आप देखें किस कदर तेज़ बारिश हो रही है। पानी जो है वो बह रहा है और तमाम दुकानदार कारोबारी लोग जो है वो अंदर हैं, कुछ लोग बाहर बारिश में नहा भी रहे हैं। और ये बारिशों का सिलसिला कई दिनों से चल रहा है और मुसलसल ये बारिशें हो रही हैं। और इससे थोड़ी देर के लिए मसला भी होता है, पानी हो जाता है और फिर मौसम लेकिन ठंडा हो जाता है। तो ये देखिए मेरी शॉप के मनाज़िर, आप मेरी शॉप के मनाज़िर देख सकते हैं। अगर आपको कुछ चाहिए इसमें से बिस्किट, टॉफ़ीज़, कैंडीज़, चाय की पत्ती, चीनी, चावल, साबुन, टूथपेस्ट, जो कुछ भी आपको चाहिए वो आपको मेरी शॉप से मुयस्सर होगा, आपको मिल जाएगा। बिस्किट हैं, कैंडीज़ हैं। और ये देखें बाहर के मनाज़िर, लोग नहा रहे हैं और मेरा भी दिल करता है नहाने को, लेकिन मैं दुकान पर बैठा हूँ तो मैं नहा नहीं सकता। अगर शॉप पर भाई आ जाते तो मैं नहा लेता। चलें आप मेरी शॉप का नज़ारा कर लें। ये सेफ गार्ड से नहाना है तो नहा लें। वाइटल, सुप्रीम, चाय की पत्ती। और मैं आपको अपनी शॉप की जो है वो सैर करवा रहा हूँ, आपको विज़िट करवा रहा हूँ अपनी शॉप का। देखें मेरी शॉप में हर तरह की चीज़ मौजूद है और आप नज़ारा देखें बाहर का और इन्जॉय करें। और मेरा दिल काफ़ी कर रहा है कि मैं नहाऊं, पर क्या करूं, नहा नहीं सकता, शॉप पे अकेला बैठा हूं। तो इंशाल्लाह फिर अगर कोई आ जाएगा तो शॉप पे नहाऊंगा बारिश में। लेकिन मौसम दिलचस्प हो गया है। नमक से लदा हुआ रिक्शा और ये देखें लोग रुके हुए हैं शॉप्स के अंदर। ये दीवार गिरी हुई है बारिश की वजह से और काफ़ी बारिश हुई है तो कई लोगों को नुकसान हुए हैं और दीवारें गिर गई हैं। ये तो नाज़रीन देख सकते हैं आपके बारिश हो रही है यहाँ पर और शदीद बारिश हो रही है। और इस वक्त हम जो है शॉप के अंदर हैं, यहाँ पर स्टे किया हुआ है और अचानक से बारिश शुरू हो गई। बारिशों का सिलसिला जो है वो रुकने वाला नहीं है, बारिशें और मज़ीद होंगी बताया जा रहा है। और ख़ूबसूरत मंज़र मैंने आपको दिखाया है पहले भी बाहर का और आप देख सकते हैं कि किस कदर प्यारा मौसम है। बारिशें अच्छी खासी बारिशें हो रही हैं, ये देखें आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा बारिशें हैं। और ये दुकान के अंदर के मनाज़िर हैं, मेरे पीछे देख सकते हैं। मैं दुकान में खड़ा हूँ और मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि बिस्किट्स पड़े हैं गिफ्ट्स के और टॉफ़ीज़ हैं, कैंडीज़ हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त सीन यहाँ पर बारिश का है और कुछ लोग बारिश में नहा भी रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं। आप भी इंजॉय करें, बारिश में नहाएं और मौज मस्ती करें। जी तो नाज़रीन आपने देखा कि मुसलसल बारिश हो रही है और काफ़ी वक्त से हो रही है और देखें पानी चौक पर जमा हो गया है। अभी ये पानी जो है रवा दमा है और नशेबी इलाके की तरफ पानी जा रहा है। ये देखें पर नाले जो है उनमें से भी पानी आ रहा है और लोग जो है वो इंजॉय कर रहे हैं बारिश में। खरीद फरोख्त का सिलसिला रुक चुका है और गाड़ियाँ रुक चुकी हैं। कुछ लोग जो है वो इंजॉय कर रहे हैं। तो आप भी बारिश में इंजॉय करें और अपना चैनल देखते रहें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह।